बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल किचन विद कनीज़ फातिमा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में शेयर करें। मैं आज आपकी बनाना बता रही हूँ चॉकलेट मग केक, जो चंद मिनटों में तैयार हो जाता है। आज कुछ मीठा खाने को दिल चाह रहा है, इसलिए बना रहे हैं चॉकलेट मग केक। जिसके लिए जो जो चीज़ें चाहिए, मैदा लिया है मैंने 6 टेबल स्पून, चॉकलेट पाउडर लिया है 1½ टीस्पून, क्रीम ली है 1 टेबल स्पून, दूध लिया है 3 टेबल स्पून, चीनी ली है, पाउडर शुगर लिया है 3 टेबल स्पून, कंडेंस मिल्क लिया है 2 टेबल स्पून और ऑयल लिया है 1½ टीस्पून, बेकिंग सोडा लिया है चुटकी भर, बेकिंग पाउडर लिया है ½ टीस्पून, वेनिला एसेंस लिया है ½ टीस्पून, विनेगर लिया है सिरका ½ टीस्पून। अब एक मग लेंगे जिसमें पहले डालेंगे मैदा 6 टेबल स्पून, तो डालेंगे चॉकलेट पाउडर, डालेंगे बेकिंग सोडा, बेकिंग पाउडर, चीनी डालेंगे, अब इन सबको मिक्स कर लेंगे। अब ये अच्छी तरीके से मिक्स हो गया है। अब इसमें डालेंगे क्रीम, ऑयल डाल देंगे, वेनिला एसेंस, कंडेंस मिल्क और दूध डाल देंगे। तो अब इनको फोक से अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। देखिए ये अच्छी तरीके से मिक्स हो चुका है, उसका बैटर अच्छा बन चुका है। अब इसमें विनेगर डाल देंगे। विनेगर इसलिए डालते हैं कि ये सॉफ्ट हो, नरम हो। माइक्रो ओवन को मैंने गर्म करने के लिए रख दिया है। अब इसको 2 मिनट के लिए मैं रख दूँगी, 2 मिनट में तैयार हो जाएगा। अब ये 2 मिनट में तैयार हो जाएगा। अब मिलते हैं 2 मिनट के बाद। अब 2 मिनट हो चुके हैं और ये मग केक बनकर तैयार है। मैंने तो 2 मिनट में बनाया है, आप अपने टेम्परेचर के हिसाब से कम ज़्यादा भी देखो ये बनकर तैयार है, पूरा पक चुका है, अंदर तक पूरा तैयार है। तो कितना सॉफ्ट बना है।
हम कुछ टेस्ट करके बता रही हूँ। बहुत ही सॉफ्ट और मज़े का बना है। चलो मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।